ऑर्बिट इंडिया, ब्रह्मांड का रहस्य। स्पेस में कोई भी आपको चिल्लाते हुए नहीं सुन सकता। इस टैगलाइन के साथ 1979 की साइफाई हॉरर फिल्म एलियन को प्रदर्शित किया गया था, लेकिन गुनगुनाने की बात किसी ने नहीं की। लेकिन नासा के वॉयेजर 1 स्पेसक्राफ्ट में लगे उपकरण ने कमाल कर दिया, जो 10 साल पहले सौर मंडल के बाहर निकल गया था। इसने एक हल्की गुनगुनाहट को ढूंढ ही लिया। इस गुनगुनाहट का कारण क्या था? आइए जानते हैं। नासा ने मानव द्वारा बनाए स्पेस के ऑब्जेक्ट में से एक वॉयेजर 1 स्पेसक्राफ्ट को 45 साल पहले लॉन्च किया था, जो अब भी काम कर रहा है। स्पेसक्राफ्ट का उपकरण होने की वजह से इसने लंबे समय से सोलर सिस्टम के किनारे को हीलियोपोस की मदद से इंटरस्टेलर स्पेस के साथ सोलर सिस्टम के बॉर्डर इंटरस्टेलर माध्यम में जिप्ट किया। मई के महीने में वॉयेजर 1 का ऑनबोर्ड सिस्टम, जिसका काम हाई गेन एंटेना को पृथ्वी पर पॉइंट रखना था, जिसे AACS यानी एटीट्यूड एंड आर्टिकुलेशन कंट्रोल सबसिस्टम भी कहा जाता है, उसने स्पेसक्राफ्ट के हेल्थ और स्टेटस को बताने वाले नॉर्मल रिपोर्ट की जगह पर कंफ्यूज करने वाले डेटा को भेजना शुरू कर दिया। ऐसा लगा जैसे अंतरिक्ष यान ने अफेजिया के इलेक्ट्रॉनिक वर्जन की तरह कुछ तैयार कर लिया, एक ऐसी कंडीशन जो धारा प्रवाह स्पीच के नुकसान की वजह बनती है। उस वक्त नासा ने एक बयान में इसे रैंडमली जनरेटेड डेटा बताया, जो AACS में किसी भी मुमकिन स्थिति को जाहिर नहीं करता। जब अजीब स्टेटस रिपोर्ट्स के बाद भी स्पेसक्राफ्ट एकदम सही स्थिति में दिखाई दिया, तो इंजीनियर्स हक्का बक्का रह गए। यान से रेडियो सिग्नल मजबूत, स्थिर और कनेक्टेड था, जिसका यह मतलब था कि एंटीना अभी भी पृथ्वी की तरफ पॉइंटेड था, और AACS जो भी कॉन्फ़िगरेशन का दावा कर रहा था, वो नासा की रिपोर्ट में नहीं था। इसी तरह AACS को प्रभावित किए बिना वॉयेजर 1 का ऑनबोर्ड सिस्टम हमेशा की तरह डेटा जमा और संचारित करता रहा, बेहद अजीब तरीके से AACS पर कोई भी असर डाले बिना। और AACS में जो भी गड़बड़ी थी, वो ग्लिच होने के बाद भी स्पेसक्राफ्ट को सुरक्षित रखने के लिए बने दोष संरक्षण प्रणाली यंत्र तक नहीं पहुंचा। इंजीनियर्स ने इस परेशानी का समाधान ढूंढ निकाला, जिससे वे इसे वापस नियोजित कर सकते थे। बाद में ये पता चला कि AACS ने अपने टेलीमेट्री डेटा को भेजने के लिए एक ऐसे कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जो सालों से बंद था। इस डेड कंप्यूटर ने सभी आउटगोइंग डेटा को खराब कर दिया। इंजीनियर्स को AACS को कमांड भेजना था कि डेटा भेजने के लिए सही कंप्यूटर का इस्तेमाल करे। अगली चुनौती यह पता लगाना था कि AACS ने पहली बार इस कंप्यूटरों को क्यों स्विच किया। नासा ने सफाई दी कि सिस्टम को किसी दूसरे ऑनबोर्ड कंप्यूटर से गलत कमांड दी गई। वॉयेजर 1 की ये गड़बड़ी बड़ी चिंता की बात नहीं है, बस भविष्य में ऐसी गड़बड़ी को रोकने के लिए सही सॉल्यूशन की जरूरत है। पिछले एक दशक से वॉयेजर 1 इंटरस्टेलर स्पेस में घूम रहा है, जो हमारे सूर्य के चुंबकीय क्षेत्र से दूर है। इस चुंबकीय क्षेत्र ने यान को ब्रह्मांडीय किरणों और दूसरे इंटरस्टेलर रेडिएशन से थोड़ी सुरक्षा मुहैया कराई है, जैसे पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र हमें उच्च ऊर्जा कण और सूर्य के रेडिएशन से सुरक्षा देता है। ब्रह्मांडीय किरणें पृथ्वी पर इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ हस्तक्षेप करने के लिए जानी जाती हैं। जब उन हाई स्पीड एनर्जेटिक पार्टिकल्स में से एक कंप्यूटर चिप से टकराता है, तो यह चिप में गड़बड़ी की वजह बन सकता है, जो वक्त के साथ और बढ़ सकता है, और ऐसा कुछ वॉयेजर 1 के ऑनबोर्ड कंप्यूटर्स के साथ हुआ होगा। वॉयेजर 1 और 2 के प्रोजेक्ट मैनेजर सुजैन डॉड ने मई महीने में दिए एक बयान में कहा कि वॉयेजर 1 मिशन के इस स्टेज में ये रहस्य कोई बड़ी बात नहीं है। ये दोनों स्पेसक्राफ्ट लगभग 45 साल पुराने हैं, जो कि मिशन प्लानर्स के अनुमान से काफी लंबे चले। हम भी इंटरस्टेलर स्पेस में एक हाई रेडिएशन वातावरण में है, जहां पहले कोई स्पेसक्राफ्ट नहीं उड़ा। इन स्पेसक्राफ्ट्स का सफर वाकई असाधारण रहा। एक साल पहले ही वॉयेजर 1 के उपकरणों ने लगातार आ रहे इंटरस्टेलर आवाज को खोजा था, जो इंटरस्टेलर स्पेस के पास खाली जगह में पाए जाने वाली गैस की लगातार कंपन के कारण हो रहा था। ये स्टार सिस्टम के बीच विस्तार में मौजूद पीछे की आवाज को प्रदर्शित करता है। लगातार प्लाज्मा तरंगे कहे जाने वाले इन कंपन की पहचान रेडियो फ्रीक्वेंसीज पर वॉयेजर 1 के सफर में एक पतले बैंडविड्थ में 3 साल के दौरान की गई थी। अभी अभी जिन प्लाज्मा तरंगों का पता लगा है, वो इतनी कमजोर है कि वो लोगों को आसानी से नहीं सुनाई देंगी। अगर हम इसे सुन सकते तो यह एक स्थिर नोट की तरह होते। दशकों पहले जुपिटर और शनि जैसे विशाल ग्रहों का दौरा करने के बाद वॉयेजर 1 अब इंटरस्टेलर स्पेस से खबर भेज रहा है। आकाशगंगा में स्टार सिस्टम्स के बीच बड़ी जगह है, जो पूरी तरह से खाली नहीं है।
कम डेंसिटीज में मौजूद चीज और रेडिएशन के स्टू ज्यादातर गैस को इंटरस्टेलर मीडियम कहा जाता है। हमारी मिल्की वे में मौजूद 15% दिखने वाले पदार्थ इन्हीं इंटरस्टेलर गैस, धूल और ब्रह्मांडीय किरणों जैसे ऊर्जावान कणों से बने हैं। ज्यादातर इंटरस्टेलर के बीच का माध्यम आयनित या इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड होता है, जिसे प्लाज्मा कहा जाता है। वॉयेजर 1 ने पहले सोलर फ्लेयर से बनने वाले इंटरस्टेलर स्पेस गैस में गड़बड़ी का पता लगाया था। ये स्टडी सौर गतिविधि से जुड़े न रहने वाले स्थिर वाइब्रेशंस को जाहिर करती है। ये इंटरस्टेलर स्पेस की खासियत हो सकती है। इस गूंज की फ्रीक्वेंसी करीब 3 किलोहर्ट्ज है। चलिए आपको इंटरस्टेलर स्पेस की इस डरावनी आवाज को हम सुनाते हैं। एस्ट्रोनॉमी प्रोफेसर जेम्स कॉर्ड्स ने कहा, प्लाज्मा ऑसिलेशंस को जब एक ऑडियो सिग्नल में बदला जाता है तो यह एक आवाज की तरह लगती है जो बदलती रहती है और भयानक भी होती है। 44 साल के सफर के बाद वॉयेजर 1 अंतरिक्ष में इंसानों द्वारा बनाई गई सबसे दूर की वस्तु है। कॉर्ड्स ने यह भी कहा कि वॉयेजर 1 चलता रहेगा, लेकिन 50 साल की सेवा के बाद इसकी पावर सप्लाई खत्म हो जाएगी। भविष्य की जांच के लिए खास डिजाइन तैयार किए जा रहे हैं, जिसका मकसद वॉयेजर स्पेसक्राफ्ट से भी आगे तक पहुंचना है। आशा है कि स्पेस के खतरनाक वातावरण में भी वॉयेजर स्पेसक्राफ्ट लगातार काम करता रहेगा। कौन जानता है, कोई कहीं बाहर इसे ढूंढ ले और हमारी मौजूदगी का पता लगा ले। ये जितना डरावना है उतना ही रोमांचक भी। तो इस खबर पर क्या है आपकी राय, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। ब्रह्मांड के बारे में और भी अनोखी खबरें जानने के लिए सब्सक्राइब करें ऑर्बिट इंडिया।